तो भाई कॉपी करने वाले आप कॉपी करो। किंग बातूगोड़े से मैंने खींच दिया है डंपर 150। कब की डिसी है डंपर? तूने धार तो उससे खींच नहीं रही, बहादुर गढ़ डंपर खींच दी है। टोचन किससे करनी चाहिए? आज तक पूरे इंडिया में डंपर से किसी ने टोचन नहीं करी। जो पहली बार पूरे इंडिया में इतिहास रच दिया है किंग बातूगोड़े ने डंपर को हरा के। अब बताओ मुझे किस चीज से हमें टोचन करनी चाहिए किंग बातूगोड़े से? क्योंकि भाई बातूगोड़ा इंडिया का नंबर 1 ट्रैक्टर बन चुका है पावर के मामले। ये तो लेटेस्ट न्यूज है। अच्छा गुरु वीर छपरी तो इंडिया में फर्स्ट टाइम हुआ था ट्रक के साथ टोचन। हाँ इंडिया में फर्स्ट टाइम हुआ है टोचन, वो भी तुम्हारे भाई ने इतिहास रच दिया है ट्रक के साथ टोचन करने। अच्छा फर्स्ट टाइम हुआ ट्रक के साथ टोचन तो मुझसे कर ले फिर किस टोचन में तो जो सब याद दिला दूंगा कब हुआ है कब नहीं। अभी नहीं बाद में करेंगे टोचन। घर जाना है मुझे घर जाना है।